अगर आपको आपके घुटनों में से टक टक की आवाज़ें आती हैं तो इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। कुछ वजूहात होती हैं कि जो कि बिल्कुल नॉर्मल है कि अगर आपके जोड़ों में से आवाज़ आती है, लेकिन कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसमें अगर आपके घुटनों में से टक टक की आवाज़ आ रही है तो फिर वो मसले वाली बात है। नॉर्मली जब भी हमारा घुटना मूव करता है तो हमारी ऊपर वाली और नीचे वाली हड्डी आपस में इस तरह से फ्रिक्शन क्रिएट होती है इनके बीच में। अगर इनके बीच में से रबड़ रिमूव हो जाए, कार्टिलेज रिमूव हो जाए, ग्रीस कम हो जाए तो टक टक की आवाज़ें आती हैं। और इसके अलावा आम रूटीन में अगर आपकी ये ग्रीस या कार्टिलेज बिल्कुल ठीक हो तो आपके घुटनों के बीच में जो साइनोवियल फ्लूइड होता है इसके अंदर बबल्स बनते हैं, उसके फटने की वजह से आवाज़ आ सकती है। सो एक अगर तो इस तरह से गैस बनने की वजह से यानी बबल्स की वजह से आवाज़ आती है तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। लेकिन अगर कुछ लोगों के अंदर इस जगह के ऊपर मौजूद ग्रीस कम हो जाए, लाइक इस तरह से नॉर्मली होती है, ऐसे होती है, और अगर ये इस तरह हो जाए ना ये, तो फिर इसका नुकसान ये होता है कि ऊपर वाली हड्डी और नीचे वाली हड्डी ड्यूरिंग मूवमेंट जब हमारे घुटने हिलते हैं तो हड्डियां आपस में रगड़ती हैं। ये रगड़ने की वजह से यहाँ पे नोकदार हो जाती हैं। इनके नोकदार होने की वजह से यहाँ पे चोट लगती है, और ये चोट जो लगती है ना, ये जो आपस में मूवमेंट के दौरान एक आवाज़ आती है वो टक टक की आवाज़ होती है और वो हो रगड़ की आवाज़ होती है। और अगर ये इस वजह से हो कि बीच की ग्रीस कम हो गई है, कार्टिलेज कम हो गई है, तो फिर ये मसले वाली बात है। हम इसे आर्थराइटिस कहते हैं। और इसका हमें पता किस तरह से चलता है, जब हमारे घुटनों का हम जाके अपने डॉक्टर को चेक करवाते हैं तो डॉक्टर एक्सरे रेकमेंड करते हैं। नॉर्मली हमारा एक्सरे इस तरह का आना चाहिए था, लेकिन कैसे आना चाहिए था कि हमारी हड्डी और ये वाली हड्डी के बीच में खला जो मौजूद होना चाहिए था। लेकिन जब हम अपना एक्सरे करवाते हैं तो हड्डियों के बीच में इस तरह से खलाई ख़त्म हो जाता है। अक्सर लोगों के एक साइड पे कम हो जाता है, अक्सर लोगों के दोनों साइडों पे भी कम हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन कि आपको कौन सी स्टेज है घुटनों के कार्टिलेज खराब होने की। अब क्योंकि हड्डियां आपस में इस तरह से जुड़ जाती हैं, जब आप मूवमेंट करते हैं, अपने घुटने को हिलाते हैं तो आपके घुटनों में से टक टक की आवाज़ आती है। तो अब इसका हल क्या होगा? इसका हल ये है कि आपने अपने नियर बाय किसी भी थेरेपी सेंटर पे जाना है, तो आपके जो फिजियोथेरेपिस्ट है ना वो जानते होते हैं डिफरेंट ऐसी डायरेक्शंस या मूवमेंट जिस डायरेक्शन के अंदर आपके घुटने को नीचे की तरफ खींचा जाए तो आप अपने घुटनों के बीच में खला लेके आ सकते हैं। लाइक ये वाला जो मसला है इसको आपने यहाँ पे लेके जाना है तो आपके घुटनों में से टक टक की आवाज़ें या जो आवाज़ें आ रही थी, कड़कड़ की आवाज़ें आ रही थी, यूँ लगता है जैसे कुछ रगड़ रहा है बीच में से, वो कम हो जाती हैं। दूसरा इसका तरीका ये होता है कि आपने इस तरह से बैठना है और अपने टखनों के साथ यहाँ पे वज़न बांध लेना है। बस इस पोजीशन में आप इसके अंदर स्पेसिफिकली आप 2-2.5 किलो का वज़न इस तरह से बांधे, 2-2.5 किलो इधर और 2-2.5 किलो इधर बांधे। अब अक्सर लोग कहेंगे कि हमारी एज 60-70 साल है। मैं आपको ये लगा के बड़ी-बड़ी कोई मूवमेंट करने का नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ़ और सिर्फ़ लगा के बैठना है। नहीं तो फिर आप अपने नज़दीकी किसी भी थेरेपी सेंटर पे चले जाएँ। आपको जो थेरेपिस्ट हैं वो डिफरेंट डायरेक्शन में मूवमेंट करवाएँगे। और इसके अलावा अगर आप चाहें तो इस तरह के जो एंकल वेट हैं ये आप घर बैठे भी ऑर्डर कर सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के ऊपर राब्ता करके। इसके अलावा एक वर्जिश होती है जो कि आपने करनी है अगर आपके घुटनों में से टक टक की आवाज़ें आती हैं। इस तरह के बॉल रखें घुटने के नीचे, इसको ज़ोर से नीचे की तरफ दबाएँ, 10 सेकंड के लिए होल्ड करें। 6 से 7 दफ़ा ये वर्जिश करनी है, तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए इस पोजीशन में बैठना है। हर 2 से 3 घंटे बाद ये चीज़ें करें। आप देखेंगे कि आपके घुटनों में से जो टक टक की आवाज़ें आती हैं ये काफ़ी हद तक कम हो जाएंगी।